दादी महल में सो रही होती हैं। तभी उल्लू दादी का सारा केले का जूस पी जाता है। फिर सुबह वही उल्लू महल में बहुत ज्यादा उल्टी कर देता है। दादी को बहुत गुस्सा आता है। दादी अपनी मुगलई स्टिक लेकर आती हैं और उल्लू को मारती हैं। उल्लू गुस्से में रोते हुए घर छोड़कर गांव चला जाता है। फिर गांव में उल्लू बहुत सारे केले जैसे अंडे देने लगता है। बहुत से लोग जमा हो जाते हैं और सब खुश हो रहे होते हैं। फिर दादी के लोग उल्लू को पकड़कर बग्घी पर बिठाते हैं और महल वापस ला रहे होते हैं। तभी अचानक महल में बाढ़ आ जाती है और दादी डूबने लगती है। आगे क्या हुआ जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।